वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। तो आप देख रहे हैं आकाश सोनू ब्लॉग। तो जितने भी नए लोग ये वीडियो देख रहे हैं चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, कमेंट करें एंड शेयर करें। तो आइए आपको दिखाते हैं हमारा किचन कैसा है, कैसे काम हो रहा है, अपने किचन मेंबर से मिलाते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। अभी मजा आएगा ना भिड़ो। तो ये हमारे मशीन भाई है, देखो ये काट रहे हैं लहसुन। ललित भाई क्या कर रहे हो? ओ ललित भाई क्या गजब बेइज्जती है। क्या कर रहे हैं? ये बताओ, अरे चंदा भाई इधर आओ। ये नाराजगी कब तक रहेगी? समझ रहे हो? समझ रहे हो आप? समझ रहे हो? हम मशीन में खाना खा रहे हो और ये कौन खा रहा है? क्या खा रहे हैं अभी? हाँ, और ये चावल है। हाँ, ये दाल में पड़ा है, मतलब थोड़ा हल्दी, थोड़ा नमक, थोड़ा तेल, थोड़ा जीरा, थोड़ा हीरा, थोड़ा फट रहा है। मजा नहीं आ रहा है। Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine.